तेलंगाना में सैकड़ों आवारा कुत्तों की कथित हत्या केवल अपराध नहीं, बल्कि इंसानियत के लिए गहरी चेतावनी है। कुत्ते हजारों वर्षों से मानव के सच्चे साथी रहे हैं, उन्होंने उसकी रक्षा की, साथ दिया और हर दौर में उसके साथ खड़े रहे। आज वही इंसान उन्हें बोझ समझकर जहर और इंजेक्शन से मार रहा है, और करीब 900 कुत्तों की मौत हमारी घटती संवेदनाओं को दिखाती है। चुनावी वादों के नाम पर बेजुबानों की जान लेना कानून और नैतिकता दोनों का उल्लंघन है। कुत्ते स्वभाव से आक्रामक नहीं होते, हालात उन्हें ऐसा बनाते हैं। समाधान नसबंदी और टीकाकरण है, हत्या नहीं। ये घटना याद दिलाती है कि सभ्य समाज की पहचान कमजोर प्राणियों के प्रति करुणा से होती है। अगर हम उनका दर्द नहीं समझे तो इंसान कहलाने का हक भी खो देंगे।